Very welcome back to my channel M04J Vlogs. My name is Sumit and right now I am at the Wolf & Company, that is the Wolf 10 for Wolf member, and Sarvesh is doing the modification on RS200 on 2017 model. So he is modifying a handle. Like you know, the RS200 have a clip-on handlebar, but he's putting a extended handlebar, proper handlebar. So I just show you. अभी तो प्लेट लग चुका है. सर्वेश अभी गट्टू लगाने वाला है. यहाँ पर देखो, यहाँ पर ड्रिल हो चुका है. सो द गट्टू विल बी गोइंग ओवर हियर. दिस इज द हैंडल बार. दिस इज फॉर FZ, if you can see properly. So this handle bar belongs to Yamaha FZ. So this will be going to install over here. And सर्वेश, मुझे एक सवाल है, हैंडल बार क्यों क्लिप ऑन हटा के हैंडल बार क्यों? क्योंकि ऑलरेडी बाइक स्पोर्ट्स टूरर है और जिस बंदे को झुकने का आदत है बाइक्स पे, sorry for my words. First point, even I have my own RS200. तो इससे पहले जब शुरुआत किया था तो क्लिप ऑन में बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म हो रहा था. बॉडी में कुछ तकलीफ नहीं था, स्टांस भी काफ़ी अच्छा था. सैडलिंग में थोड़ा प्रॉब्लम होता था. ऑफकोर्स इस बाइक पे सैडलिंग करना इज नॉट रियली वर्थ इट, बट मूविंग फर्दर टू एन अपराइट स्टांस गिव्स अ वेरी गुड डिफरेंस. कैसे बताता हूँ, जो राइडर्स ट्रायंगल कहा जाता है, तो मैं पर्सनली मेरा वजन या फिर मेरा अपर बॉडी का वजन काफ़ी ज़्यादा है. एवरी टाइम आई यूज्ड टू ब्रेक. अगर आपने 500-600 किलोमीटर चलाया हुआ है और उसके बाद में आपको ट्रैफिक लगता है या फिर एक गंदा पैच लगता है, स्पेशली जब आप कोई भी ट्रैवल करोगे तो लास्ट 50 से 60 किलोमीटर आप सिटी में एंटर करोगे. तो जब सिटी में एंटर करोगे तो वहाँ पे ट्रैफिक होगा, गंदे रास्ते होंगे, गलियाँ वलियाँ से पास होना होगा, और वो 500 किलोमीटर का प्रेशर के बाद वो ट्रैफिक में वो रिस्ट के ऊपर या फिर आपके एल्बो के ऊपर, शोल्डर के ऊपर, स्पेशली दीज श्रग्स, क्या उसको बोलते हैं वो, व्हाटएवर वी लेट फॉर द श्रग्स, यूजुअली यहाँ पे सबसे ज़्यादा पेन होता था और वो काफ़ी हद तक अनबेरेबल हो रहा था. मैं ये नहीं कहूँगा, प्लीज डू नॉट कोट मी ऑन दिस, कि सब लोग को ये तकलीफ होता रहेगा, बट इफ देयर इज समवन लाइक मी जो कि हेवी वेट है, जिसका अपर बॉडी का वजन ज़्यादा है, तो अगर आप हेवी ब्रेकिंग करोगे ऑल ऑफ द प्रेशर इज गोना बी ऑन योर आर्म्स, जिसके वजह से दिस मॉडिफिकेशन इज लाइक बटर. आई वुड टेल यू दिस जस्ट बिकॉज आई थिंक 15 or 20,000 kilometers के लिए I have been utilizing this pattern of modification. Sorry to cut you down, सर्वेश. गाइस, ये RS है. हाँ. मैं बता देता हूँ, ये RS है. देख लीजिए एक बार. सुमित के चैनल पे आने वाले जो कि अभी तक आए नहीं है, दैट इज द रीजन. इसके बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं होगा. देन ये आगे का पार्ट छोड़ देते. लेट्स फोकस ऑन दिस हैंडल बार. सेम तरीके से 5 mm की प्लेट, वहाँ पे 6 mm की प्लेट यूज कर रहा हूँ. उसी के साथ कॉन्सेट के लिए काफ़ी जगह दिया हुआ है. कॉन्सेट एडजस्टमेंट, सबसे पहले एक्चुअल मेरा प्लेट डायरेक्ट था, तो कॉन्सेट में कोई भी एडजस्टमेंट करनी होगी तो एलन की लगता नहीं था, तो आई मेड अ कट राइट ओवर देयर. यहाँ पे चाबी जाती है, तो चाबी आप मुझे उल्टी डालनी पड़ती थी क्योंकि हमारा चाबी में एक अलग डिज़ाइन है, तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे एक छोटा सा कट देके रखा है, जिसकी वजह से आपकी चाबी इजीली प्रॉपरली इंसर्ट हो सकती है. बोथ ऑफ दीज माउंट्स कम फ्रॉम होंडा के यूनिकॉर्न से लेके होंडा का आई थिंक पुराना जो डैजलर था उसमें भी आई थिंक ऐसे कुछ माउंट्स थे. हॉर्नेट कम्स अप विद अनदर वन, बट दीज आर इजीली एडजस्टेबल. इसके ऊपर अगर क्या उसको बोलते हैं, एक कनेक्टिंग अगर कोई चीज़ रहेगा तो आपको एक लिमिटेड स्पेस में लगाना पड़ता है, बट देन इन दैट सिचुएशन हम लोग उसे वाइड यूटिलाइज कर रहे हैं.
क्लिप ऑन जो था उसका कम्प्लीटली क्लिप ऑन से वो हैंडल बार पे आ गया है, पोजिशन अपराइट पे आ चुका है। तो एक स्पोर्ट्स टूरर के अकॉर्डिंग द स्टांस ऑफ द राइडर इज कम्प्लीटली चेंज। सो उससे एक बार सर्विस से कि क्या चेंज हुआ है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इज इट लीगल जो मॉडिफिकेशन हमने किया है? हाँ, बेसिकली मॉडिफिकेशन में यूजुअली आप बाइक के डायमेंशन से हाइट, वेट, लेंथ के अलावा आप कोई चेंजेस करते हो, या फिर आपके हैलोजन लाइट सेटअप में जो कि ज़्यादा ब्राइट होगा, सामने को तकलीफ देगा, तो दैट इज इलीगल। बट ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर लीगल। बेसिकली किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये बाइक पे ओरिजिनली कंपनी से क्लिप ऑन आती है, स्टॉक में हैंडलबार आता है। So this is basically legal. Okay. So and the second thing I want to know कि अभी ये पूरा स्पोर्ट्स टूरर से पोजीशन हैज बीन चेंज कम्प्लीटली, स्टांस कंप्लीट चेंज हो गया। तो अभी इसमें क्या डिफरेंस हो सकता है राइडर के लिए, लॉन्ग टूरर एज वेल एज विद द शॉर्ट राइड? शॉर्ट राइड्स के लिए RS has always been extremely comfortable. क्लिप-ऑन्स के हिसाब से आप अगर शॉर्ट शॉट ले रहे हो, उसमें घाट्स होंगे, उसमें कॉर्नर्स होंगे, जो कुछ भी होगा आप वहाँ पे ज़्यादा एंजॉय करोगे। When it comes to हैंडलबार, शायद से आपकी बाइक आपको खुद पुश करेगी टू डू अ लॉन्गर रेंज ऑफ किलोमीटर इन वन गो। सो यूजुअली आई थिंक मेरे मॉडिफिकेशन की वजह से, मेरे हैंडलबार की वजह से आई कुड डू समवेयर अराउंड 280 to 320 किलोमीटर्स नॉन स्टॉप, जस्ट बिकॉज स्टांस अपराइट हो जाता है। और अगर आपके साथ पिलियन भी हो तो इवन इफ देयर इज अ चांस ऑफ हैवी ब्रेकिंग और पिलियन आपके ऊपर हाथ रख रहा है, आपके शोल्डर के ऊपर हाथ रख रहा है, ये जो प्रेशर पड़ता है ना, ये आर के ऊपर फील करते हैं, तो रफ करके ये दर्द हो रहा है, या फिर एल्बो दर्द हो रहा है, शोल्डर दर्द हो रहा है, तो वो वाला चांस ही नहीं है। क्योंकि अगर राइडर्स ट्रायंगल में व्हाट यूज्ड टू बी क्लोज टू 45 to 50 डिग्रीज हैज टर्न टू 35 to maybe like 30 or 25 डिग्रीज, इतना अपराइट है, कंप्लीटली मच बेटर। सो क्योंकि ये मैंने इस गाड़ी पे बेसिस पे नहीं, बट हाँ सर्विस का गाड़ी मैंने चलाया है एंड वेरी कंफर्टेबल है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाता है क्लिप ऑन। सीरियसली क्लिप ऑन से एक हैंडल बार पे आने के बाद जो नया राइडर को मूड होता है कि एक स्पोर्ट्स टूरर सेगमेंट के बाइक होने के बाद, एक लॉन्ग राइड करने के बाद जो एक प्रेशर गिरता है एंकल पे, एल्बोज पे या शोल्डर पे या पिलियन के साथ जो भी प्रेशर गिरता है पूरे बॉडी के अपर बॉडी पे, बहुत ज़्यादा वो कम हो जाएगा, बहुत ज़्यादा। मैं तो कहूँ कि नहीं 70% 80% कम हो जाएगा। काफ़ी कम होने से मैं तो बोलूँगा वो बंद हो जाएगा, बंद ही हो जाएगा। यू वुड हैव योर पेन ऑफ योर बट अगर आपकी सीट ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होगी और अगर आपको उतनी आदत नहीं होगी, फिर अभिषेक आपको सीट की भी ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे ही किस पे भी बैठ सकते हो, दैट इज़ अ डिफरेंट पार्ट। तो अगर आपको कोई भी मॉडिफिकेशन करना हो, मोस्ट ऑफ द पब्लिक लाइक RS जो आते हैं, सो मोस्टली हैंडलबार्स या सैडल के लिए आते हैं। तो खुद से करने से अच्छा मैं तो कहूँगा यहाँ पर आ जाओ, क्योंकि बाहर कोई भी आपको इतना हेल्प नहीं करेगा और इतने जाड़े प्लेट पे कोई भी आपको सिंगल होल एंड मल्टीपल लाइक 3-4 होल्स के लिए भी हेल्प नहीं करेगा। इट्स बेटर कि आप यहाँ पर आ जाओ, सारे पार्ट्स अवेलेबल है, सारे इक्विपमेंट्स अवेलेबल है। सर्विस यहाँ पर आपके पास हैंडल बार होल्डर एज वेल एज द हैंडल बार आपके गाड़ी पे कौन सा फिट होगा सब आपको अरेंज करके दे देगा एंड प्राइस भी बहुत ही रीजनेबल है। इफ़ यू वांट, थाने में ही है शॉप, आप कभी भी आ सकते हो, कालेर में है। मैं जो भी आईडी होगा मैं स्क्रीन पे या फिर एक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, यू कैन विजिट ओवर दैट। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है यू कैन जस्ट पिंग और मैसेज ऑन दैट आईडी, जेन्युइनली ही विल हेल्प यू आउट और एक एडवाइस आपको या जो भी एक फीडबैक होगा या आपके बाइक पे क्या मॉडिफिकेशन हो सकते हैं अकॉर्डिंगली वो आपको हेल्प कर देगा। So first thing, Wolf, to join in के लिए guys, all you need is your own motorcycle. Another thing is passion to ride that own motorcycle, and the third thing is to love for traveling, not show off, not social media. क्योंकि बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है Wolf में ज्वाइन करने के लिए बहुत सारे क्राइटेरियाज की जरूरत है, बहुत सारे बहुत सारा पैसा देना पड़ता है नेक्स्ट वैसे पता नहीं है। हम लोग को बाहर से गाड़ी चाहिए, हाँ हम लोग ये बाहर से सुनाई देता है कि Wolf ज्वाइन करने के लिए ब्रो यू नीड टू पे दिस एंड दैट। भाई ये सब फैलाओ मत। Wolf में ज्वाइन होने के लिए all you have to do is join in for one particular ride. We like basically gauge everyone on the bike and off the bike. बहुत सारे ऐसे टाइम्स होते हैं जहाँ पे on the bike people are good, but then off the bike जो लोग कई लोगों से मिलजुल के नहीं रह पाते, तो it's quite difficult for them to join in for the next rides. So it's not a big thing. You can visit our profile, our Instagram handle, that is Wheelsoflostfreedom. Go through the entire profile, you get to know about the entire family, and very welcome to join. So that was all for the day. So अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो या मॉडिफिकेशन पार्ट अच्छा लगा हो ज़रूर लाइक कीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब द चैनल फॉर future updates and further upgradation on my bikes and for the Wolf 10 as well, and do share the video. Bye.
कैमरामैन ग्राफ्टर के साथ वुल्फ को आप तक।